हेलो गाइस, जैसे आप सब देख सकते हो, अभी सुबह से स्टार्ट कर दिया हूँ काम। इधर से 3 सीट लग चुका है, 3.5 सीट। और कल सुबह तक, दोपहर तक ये फाइनल हो जाएगा। इधर का लगाना है 2.5 सीट लगाना है इधर, 280 का 280 का। उसके बाद में 114 का सीट लगेगा इधर। सेम ऐसा ऊपर लगेगा, इधर ऐसा लगेगा। इसमें 3 दरवाज़ा भी है, वो अंदर में लगाना है। ये काम है कोदू का गाइस। मैं सोचा आप लोग को दिखा दूं, आप सब देख सकते हो। चलो, अगले वीडियो में मिलते हैं गाइस।